हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल इन्वेंशंस पर। क्या आपको ये जानकारी पता है? दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि हर देश की आर्मी कोशिश कर रही है कि वो बड़े और भारी मशीन की जगह छोटे और लाइट वेट मशीन यूज करे। सबका मकसद ये है कि युद्ध में जो भी वाहन वो यूज करे वो सुरक्षित हो, स्मार्ट हो, ताकि आर्मी के जवान को दुर्घटनाओं से बचाया जा सके। इस श्रृंखला में ये जो वाहन हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो ना सिर्फ साइज में छोटा है बल्कि इतना स्मार्ट भी है जो बड़े वाहनों को भी टक्कर दे देता है। और ये ना सिर्फ उबड़ खाबड़ रास्तों पर चल सकता है बल्कि जंगल में आसानी से रास्ता भी बना सकता है। और यही नहीं, इमरजेंसी में जख्मी सिपाही को भी आसानी से ट्रांसपोर्ट कर सकता है। तो ये कोई ऐसी वैसी मशीन नहीं है बल्कि खूबियों से भरी मशीन है।